अजीब दीक्षित के अनुसार चाहे जितनी भी भयंकर खांसी हो, सिर्फ 1 मिनट में जड़ से खत्म। चाहे खांसते खांसते मुंह लाल ही क्यों ना हो जाए, या फिर खांसते खांसते सीने और पेट में काफी दर्द होता हो, इसके लिए आपको करना है अदरक के एक छोटे टुकड़े को आग में हल्का सा भूनकर उसका छिलका निकालकर उस पर हल्दी पाउडर लगाकर मुंह में रख लें। उसके बाद हल्का हल्का दांतों से दबाते हुए चूसना है। बस कुछ ही देर में खांसी जाने कहां चली जाएगी। सर्दी का मौसम चल रहा है, सभी दोस्तों को वीडियो तुरंत शेयर करें। रोज ऐसे वीडियो के लिए पेज को फॉलो करें।